अस्सलाम वालेकुम। वेलकम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल अफशाज़ किचन। आज हम बनाएंगे फ़िश मसाला करी। जितनी टेस्टी ये करी बन के तैयार होती है उतना ही इजी है इसको बनाना। इसमें बहुत बेसिक से मसाले जाते हैं। आइए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने फ़िश ले ली है, इसको वॉश कर लिया था मैंने बहुत अच्छे से और 1 टीस्पून नमक डाल के पानी में इसको थोड़ी देर के लिए छोड़ दिया था और फिर स्ट्रेनर में रख के इसका सारा पानी स्ट्रेन कर लिया है। और ये फ़िश बिल्कुल ड्राई है, इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। अब हम इसमें कुछ थोड़े से मसाले ऐड करेंगे मैरिनेशन के लिए। यहाँ मैंने 1 टीस्पून नमक डाला है, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर डालेंगे। इसी तरह से चारों तरफ फैलाते हुए डालें। अब यहाँ मैंने एक बड़े नींबू का जूस लिया है, इसको भी चारों तरफ इसी तरह से फैलाते हुए डाल देंगे। अब हमें इसको अच्छे से रब करना है। ये जो मसाला और वो नमक और हल्दी हमने डाला है ये इसके ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। इस तरह से रब करके इसमें मिक्स करेंगे। पहले मैं स्पैचुला से करने की कोशिश कर रही थी पर इससे नहीं हुआ, फिर अब मैं अपने हाथों से करूँगी। मैं आपको भी प्रेफर करूँगी कि आप अपने हाथ से ही करें, हाथ से ज़्यादा अच्छे से हो जाता है। मसाले चारों तरफ और सारे पीसेस पे लग जाएंगे। ये स्टेप करना ज़रूरी है। ये करने के बाद मछली से बिल्कुल भी स्मेल नहीं आएगी। इस तरह करके ज़रूर बनाएं। जिनको इश्यूज़ होता है मछली से स्मेल आ रही है वो इश्यूज़ कभी नहीं होंगे इस तरह से बनाने में। अब यहाँ पर मैंने एक पैन में थोड़ा सा ऑयल डाला है। अब ये जो हमने मैरिनेशन के सारे पीसेस रखे थे ना, इसमें ये नमक हल्दी लगाकर अब ये फ़िश इसमें चारों तरफ इसी तरह से एडजस्ट करके सारी फ़िश के पीसेस इसमें डाल देंगे। इस तरह से एक बार फ्राई करना ज़रूरी है, थोड़ी स्टिफनेस आ जाती है इससे। वन बाय वन करके सारी पीसेस मैंने अरेंज कर दी है। यहाँ मैंने 750 ग्राम फ़िश लिया था। आप चाहें तो कम ज़्यादा कर सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग मसाले भी थोड़ा कम ज़्यादा कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लें। अब मैंने 2 से 3 मिनट इसको हाई फ्लेम पर पकने दिया था, उसके बाद इसकी साइड चेंज कर दी है। देखिए थोड़ा थोड़ा गोल्डन सा मार्क्स आने लगा है इस पर। अब बस 2 मिनट के लिए और पकाएंगे, बस इसको हटा लेंगे। अब ये देखिए मैंने यहाँ पर एक पैन में ऑयल डाला है। यहाँ मेथी दाना डाल दूँगी मैं 1 टीस्पून। ये थोड़े से क्रैकल होंगे। इस तरह से जब ये होने लगे अब इसमें प्याज़ों को ऐड करेंगे। यहाँ मैंने 2 मीडियम साइज़ के प्याज को पीस कर इसका पेस्ट बना लिया था, पानी डालकर मैंने पीसा है इसको। बस जैसे ही मेथी दाना क्रैकल होता है और हम अपना ये प्याज का पेस्ट डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से भूनेंगे। अच्छी तरह भूनना ज़रूरी है इसका कलर चेंज होने तक, नहीं तो आपकी ग्रेवी मीठी मीठी सी लगेगी। ये देखिए प्याज अच्छे से भून गई है। इस तरह जब हो जाए, कलर चेंज हो जाए, तब तक भूनना है। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। 1 टेबल स्पून नमक है, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, 1 टीस्पून रेगुलर लाल मिर्च, 1 टीस्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर है और हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर। बस ये मसाले डाल देंगे इसमें और अच्छे से भूनेंगे इन मसालों को भी। ये बहुत झटपट से बन जाती है, बहुत बेसिक से मसाले जाते हैं पर टेस्टी बहुत बनती है ये। एक बार इस तरह से बनाएं, बहुत ही जल्दी बनती है ये। मैंने यहाँ 2 टेबल स्पून तक पानी डाल दिया है ताकि हमारे मसाले ना जलें और इसको चलाते हुए अच्छे से मसालों को भूनना है।
अब यहाँ पर मैं लहसुन अदरक का पेस्ट ऐड करूँगी। 1 टेबल स्पून लहसुन का पेस्ट है, 1 टेबल स्पून अदरक का पेस्ट है, ये डाल देंगे। ये डालने के बाद भी इसको हम भूनेंगे थोड़ा। यहाँ पर मेन काम होता है मसाले की अच्छे से भुनाई करना। जब तक मसाले अच्छे भुनेंगे नहीं वो टेस्ट नहीं आएगा। यहाँ पर मैंने 3 मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे, उनकी प्योरी बना ली है। मैंने ग्राइंडर में पानी डालकर पीस लिया था थोड़ा सा। मैंने 1 टेबल स्पून के करीब कसूरी मेथी ली है, इसको मैंने थोड़ा सा रोस्ट कर लिया था हल्का सा पैन पर, और इस तरह से मैं डाल दूँगी। और अब इसको फिर से भूनेंगे हम जब तक ये इसका ऑयल सरफेस पर नहीं आ जाता। कंटिन्यू भूनते रहें, मसाला भूनना बहुत ज़रूरी है। ये देखिए अच्छे से मसाला भुन गया है। इसी तरह का टेक्सचर हो जाए तब आपको पता चलेगा कि मसाला अच्छे से भुन गया है। ये जो बबल्स बबल्स से दिखते हैं ना, इट मीन्स मसाला बहुत अच्छे से भुन गया है। अब यहाँ पर मैंने फ्लेम को लो कर दिया था। यहाँ मैं इसकी थोड़ी कंसिस्टेंसी एडजस्ट करूँगी कि मुझे कितनी ग्रेवी रखना है। मैंने बस 1/3 कप ही तक पानी डाला है, अगर आप चाहें तो इससे भी ज़्यादा पानी डाल सकती हैं। बस ये पानी डालने के बाद मैं फ़िश के सारे पीसेस को इसमें 1 बाय 1 करके प्लेस कर दूँगी। इसी तरह से रखें, एक के ऊपर एक नहीं रखें। थोड़ा फैला बर्तन लें खुला हुआ, उसमें बनाएं तो ये बहुत अच्छे से बनेगी। फ़िश बहुत सॉफ्ट होती है तो थोड़ा केयरफुल होकर करें ताकि ये पीसेस टूटे नहीं। देखिए मसाला हमारा अच्छे से भुना हुआ है, तो जैसे ही इसमें बबल्स आना शुरू हो गए और इसका ऑयल सरफेस पे आने लगा है, बस इसी तरह से करके हम सारे पीसेस एडजस्ट कर देंगे और बस हल्के हाथों से चारों तरफ से बस मिक्स कर देंगे इस तरह से। बस अब इसको बहुत ज़्यादा नहीं चलाना है वरना पीसेस टूट जाएंगे। और 1-2 बार इस तरह से चलाने के बाद इसको ढककर सिर्फ 5 मिनट के लिए पकाएंगे, इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे। फ़िश हमारी पहले ही और गली हुई है, सिर्फ और सिर्फ 5 मिनट के लिए पकाएंगे। रेडी है हमारी फ़िश बनके। अल्लाह हाफ़िज़।